Hello everyone, today we will deal with the topic pertussis. Pertussis is made up of two words per and tusis. जो pertussis है वो दो वर्ड से मिलकर बना है per and tusis से. Per means severe and tusis means cough. जो pertussis है वो दो वर्ड से मिलकर बना है पर एंड ट्यूसिस. मतलब जो pertussis होता है उसमें क्या होता है, सीवियर कफिंग होता है. pertussis इज ऑल्सो नोन एज वूपिंग कफ. pertussis को हम और क्या बोल सकते हैं, वूपिंग कफ बोलते हैं. और ये हाईली कंटेजियस बैक्टीरियल से कॉज करता है. और ये हाईली कंटेजियस बैक्टीरियल का क्या नाम है, बॉडीटेला pertussis. मतलब जो pertussis है उसे हम वूपिंग कफ भी बोलते हैं. और ये सीवियर कफिंग सिम्टम्स आता है इसमें. और ये किससे मेनली कॉज करता है, बॉडीटेला pertussis, जो कि एक बैक्टीरिया है जो क्या कॉज करता है, pertussis कॉज करता है. देन हम इसको कैरेक्टराइज्ड कैसे कर सकते हैं, जब सीवियर कफिंग होगी हमें, है ना, और जब हम इनहेल करेंगे ऑक्सीजन को तो लास्ट में एंडिंग टाइम पे वूप का साउंड आएगा. इनहेलेशन के टाइम एंडिंग पार्ट पे, है ना. और हैबिट पैटर्न जब कफिंग का लॉन्गर टाइम हो जाता है, वीक्स या मंथ में, है ना, तो इसको चाइनीज़ 100 डेज कफ भी बोलते हैं. आई होप इंट्रोडक्शन आपको समझ में आया होगा. देन डेफिनेशन ऑफ pertussis. जो pertussis है वो एक्यूट रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसीज़ है और ये कॉज्ड होता है बॉडीटेला pertussis से. और इसमें सिम्टम्स क्या होता है, सीवियर कफिंग होता है. एक्यूट रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट मतलब ये थोड़े समय के लिए होता है, उसके बाद इसके ठीक होने के चांसेस भी रहते हैं. अब हम देखते हैं कि जो pertussis कॉज करता है बैक्टीरिया बॉडीटेला pertussis, उसके बारे में हम थोड़ा सा देखेंगे. ये कब आइडेंटिफाई हुआ था बैक्टीरिया, 1900 में. और किसने आइडेंटिफाई किया था, जूल्स बॉर्डेट और ऑक्टेव गैंगू ने. ये स्मॉल है, बैक्टीरिया जो है स्मॉल है, स्ट्रिक्टली एरोबिक. ये प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में ही रह सकता है. मीन्स ये हमारी बॉडी में ही लाइव रह सकता है और हमारी बॉडी के बाहर ये लाइव नहीं रह सकता है. ग्राम नेगेटिव है और कोकोबैसिलस है. अब हमने देखा इंट्रोडक्शन ऑफ pertussis, डेफिनेशन ऑफ pertussis. अब हम देखेंगे स्टेजेस ऑफ pertussis. कितने टाइप्स के स्टेजेस हैं, मेनली 3 टाइप के स्टेजेस हैं. सबसे पहला स्टेज कौन सा है, कैट्रल स्टेज. जो कैट्रल स्टेज होता है वो इनिशियल फेस होता है, मतलब सबसे पहला फेस होता है हमारे वूपिंग कफ का. इनडिस्टिंग्विशेबल फ्रॉम कॉमन रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन. इसमें क्या होता है, कॉमन रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है. जो हमारा कैट्रल स्टेज है फर्स्ट स्टेज है और इसमें कॉमन रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है. ड्यूरेशन कब तक रहता है इसका, 1 to 2 वीक्स के लिए होता है. अब इसमें सिम्टम्स क्या क्या देखने मिलेंगे, माइल्ड फीवर, मतलब हमें हल्का बुखार रहेगा. क्यों हल्का बुखार रहेगा, क्योंकि जब बैक्टीरिया हमारी बॉडी में जाएंगे तो वो क्या करेंगे, अफेक्ट करेंगे हमारी बॉडी की सेल्स को. और हमारी बॉडी कुछ ना कुछ रिएक्शन तो दिखाएगी उसके अगेंस्ट में, तो हमें माइल्ड फीवर रहेगा. रनी नोज़ रहेगा, सीवियर चेस्ट पेन रहेगा. अब बैक्टीरिया अगर हमारी बॉडी में एंटर होंगे तो सीवियर चेस्ट पेन रहेगा, है ना. हेडेक रहेगा और मलेश रहेगा. मलेश मीन्स होता है फीलिंग ऑफ इलनेस. देन पैरोक्सिमल स्टेज. अब पैरोक्सिमल स्टेज क्या होता है, pertussis कैन बी डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम कॉमन कोल्ड. अब देखो जो pertussis होता है कॉमन कोल्ड से डिफरेंट रहता है. और हमने कैट्रल स्टेज में क्या पढ़ा कि ये कॉमन कोल्ड ही रहता है ना. लेकिन इसमें कॉमन कोल्ड से डिफरेंट रहता है. क्यों, क्योंकि बाय द पैरोक्सिज्म एसोसिएटेड विद कफिंग, कफ एंडिंग इन अ हाई पिच्ड इंस्पिरेटरी वूप साउंड, हैंस द नेम वूपिंग कफ. इसमें क्या होता है कि देखो हमारा कफिंग तो होता है, कफिंग के साथ साथ पैरोक्सिज्म मतलब क्या होता है, बॉडी ऑफ शिवरिंग ऑफ बॉडी, मतलब हमें कपकपाहट के साथ खांसी आती है, ठीक है. और इसमें एंडिंग में हाई पिच्ड इंस्पिरेटरी में वूप का साउंड आता है, इसलिए इसका वूपिंग कफ नाम रखा गया. इसका ड्यूरेशन 2 to 8 वीक्स का रहता है. इसमें सिम्टम्स क्या मिलेंगे, इंटेंस कफिंग, बहुत ज़्यादा हमें कफिंग होगी, चेस्ट डिस्कम्फर्ट होगा, फटीग होगी,
वॉमिटिंग होगी, इनवॉलेंट्री यूरिनेशन होगी। इनवॉलेंट्री यूरिनेशन क्यों होगी? क्योंकि देखो क्या होगा कि जैसे ही हम कफ करेंगे, खांसेंगे, है ना, तो क्या होगा कि जब हम खांसेंगे तो प्रेशर किस में पड़ेगा? हमारी बॉडी में पड़ेगा। हमारी बॉडी में प्रेशर पड़ेगा तो हमारे यूरिनरी ब्लैडर में प्रेशर पड़ेगा, और जैसे ही यूरिनरी ब्लैडर में प्रेशर पड़ेगा तो पेल्विक फ्लोर जो है वो क्या होगा? वो भी प्रेशर कॉज करेगा, और उसके कारण क्या होगा कि जो हमारी स्पिंचर हैं वो क्या हो जाएंगी? रेस्ट में हो जाएंगी, कॉन्ट्रैक्ट ना हो के रेस्ट में हो जाएंगी, और उसके कारण क्या होगा? हमें इनवॉलेंट्री यूरिनेशन कॉज होगा। फिर उसके बाद कॉन्वल्सेंट स्टेज। कन्वल्सेंट स्टेज में क्या होता है? ये रिकवरी का पीरियड होता है। अभी तक में हमने देखा पैरोक्सिस्मल स्टेज और कैट्रल स्टेज, ये दोनों में क्या था कि इसमें क्या हो रहा था? हमें इन्फेक्शन कॉज कर रहा था। लेकिन ये जो थर्ड स्टेज है कन्वल्सेंट स्टेज, ये रिकवरी पीरियड है। इसमें क्या होगा कि जो कफ है वो स्लोली स्लोली लेस वायलेंट हो जाएगा, एंड द रेस्पिरेटरी सिस्टम बिगिन्स टू हील। इसमें क्या होगा? रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो धीरे धीरे अब क्या होने लगेगा? हील होने लगेगा। ड्यूरेशन अकॉर्डिंग टू कंडीशन डिपेंड करता है पेशेंट की, वीक्स टू मंथ। अब हम इंसिडेंस रेट देखेंगे कि हमारे वर्ल्ड में और हमारे इंडिया में कितना इंसिडेंस रेट था।